भाई के हाथ बंधाए डोरी, ये बहिनी के मया के पाखिए, और सावन पुन्नी के पबरी तिहार, ये भाई बहिनी के राखिए। हाँ दीदी हो, आपके भाई के हाथ के कलाई में बांधे बर बढ़िया बढ़िया राखी, रंग बिरंगी राखी, एक से बढ़ के एक राखी हम लेके आहन। हाँ दीदी हो, हाँ बहिनी हो, आपके लिए बढ़िया बढ़िया राखी, 5 वाले राखी, 10 वाले राखी, 15 वाले राखी, 20 वाले राखी, 30 वाले, 40 वाले, 50 वाले, हर किस्म के राखी, हर रेट के राखी आपके लिए लेके आहन। तो जरूर एक बार गाड़ी के तीर में आके जरूर देखो, आपके मन पसंद राखी है, डिजाइनदार राखी, लइका मन बर मोटू पतलू वाले राखी, फूल वाले राखी, बढ़िया बढ़िया डिजाइन वाले राखी, एक से बढ़ के एक राखी, कार्टून वाले राखी, और भगवान में पूजा करे वाला राखी घलोक आपके लिए लेके आहान। तो एक बार गाड़ी के तीर में आके जरूर देखो। हाँ दीदी हो, बढ़िया बढ़िया राखी, आपके पसंदीदा राखी आप एक बार देखू ना तो आप ला पसंद जरूर रही। और हाँ, नानहे नोनी मन बर बढ़िया पसंदीदा, उकर बर फूल वाले राखी, उकर भाई मन बर मोटू पतलू वाले राखी, घड़ी वाले राखी, और एक से बढ़ के एक डिजाइन वाले राखी, बढ़िया बढ़िया राखी हमन लेके आहन। हाँ दीदी हाँ, एक बार आके तीर में देखो तो सही, 5 रुपया वाले राखी, 10 वाले, 15 वाले, 20 वाले, 30 वाले, 40 वाले, 50 वाले राखी तक आपके लिए भी उपलब्ध है। हर डिजाइन में हर प्रकार के और आपके पसंदीदा रेट के सबों प्रकार की राखी हमारे गाड़ी में उपलब्ध है। हाँ बहनी हाँ, हाँ दीदी वो हाँ, एक बार आके तो देख, आप ला पसंद जरूर रही। बढ़िया बढ़िया राखी, मन पसंद राखी, रंग बिरंगी राखी हम ये गाड़ी में लेके आए हैं और सबो रेट में उपलब्ध है। भाई तोला कखरो नजर छने लागे, मोरे राजा भैया तोला उमर मोरे ला। बहिनी हो, राखी के संगे संग नरियर घलो खावे। हाँ दीदी हाँ, सही सुने, राखी के संगे संग हमार पास में नरियर घलो खावे, और बढ़िया बढ़िया नारियल है, वो भी 50 रुपया के 5 नारियल। हाँ दीदी हाँ, सही सुने, 50 रुपया के 5 नारियल और 50 रुपया के 4 नारियल घलो खावे। हाँ दीदी हाँ, 50 रुपया के 5 नारियल और बने वाले एक कन 50 रुपया के 4 नारियल घलो हमारे पास में उपलब्ध है। और हाँ बहिनी हो, राखी त्योहार के दिन मिठाई तो घलोक लगथे ना। हाँ, तो राखी त्योहार के दिन भाई के मुंह मीठा करे बर बढ़िया बढ़िया मिठाई हमारे पास में उपलब्ध है। हाँ दीदी हाँ, राखी के संगे संग नारियल और नारियल के संगे संग मिठाई, ये तीनों आइटम हम आपके लिए आपके पसंदीदा राखी, एक से बढ़ के एक राखी, रंग बिरंगी राखी और नारियल और बढ़िया बढ़िया मिठाई आपके लिए लेके आहन। हाँ, तो अपन संग अपन पारा पड़ोस संगी सहेली सब झन ला जरूर बताओ, और गाड़ी में राखी नारियल मिठाई आए, देखे सुने कहीं नहीं लगे, गाड़ी में देखे बर जरूर आओ। तोर दुख पीरा मोला दे दे हो, तोर दुख पीरा मोला दे दे, मानन नहीं दाओ हार, आगे राखी के तिहार भैया, राखी के तिहार, आगे राखी के तिहार रे भाई बहनी के तिहार। गाँव गवई के माटी माँ जिंदगी जिए के साखी है, और हमार गाड़ी में बहनी हो रंग बिरंगी राखी है। हाँ बहनी हाँ, रंग बिरंगी राखी, एक से बढ़ के एक राखी, नवा नवा डिजाइन में राखी, भाई मन के कलाई में बांधे बर बढ़िया बढ़िया राखी, आपके पसंदीदा राखी सबो रेट में, 5 वाले, 10 वाले, 15 वाले, 20 वाले, 30 वाले, 40 वाले, 50 वाले, सबो प्रकार के राखी हमार गाड़ी में उपलब्ध है। और राखी के साथ साथ नारियल और नारियल के साथ साथ मिठाई, ये तीनों हमारे ये गाड़ी में लेके आहन। तो दीदी हो,
देर का बात कहे, तिहार तीर में है और तिहार बर भाई मन ला राखी भेजना है, भाई मन ला मिठाई खवाना है। तो हमार गाड़ी के तीर में आओ और बढ़िया बढ़िया राखी है, देख के जरूर जाओ।